सो हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिसिन। आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाला है टॉस्क्यू डीएक्स सिरप के यूजेस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। कैसे उपयोग करना है, इसके क्या फ़ायदे होंगे, क्या डोज कितनी मात्रा में लेनी चाहिए, इसके क्या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, तो इसके बारे में जानने वाले। साथ ही जानने वाले हैं खांसी या फिर गले में जलन जैसी समस्या या फिर छींक आना या फिर सर्दी जैसी इन सभी समस्याओं में इस मेडिसिन का उपयोग किस प्रकार से किया जाता है, इसके क्या डोजेज उन्हें कितनी मात्रा में लेनी चाहिए, इसके बारे में जानने वाले हैं। सो इससे पहले आप मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे नई वीडियो को नोटिफिकेशन जानने को मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। सो फर्स्ट डिटेल ऑफ टॉस्क्यू डीएक्स, इसका जो मेन प्रॉपर्टीज, इसमें जो मेन कंपोजिशन आपको देखने को मिलेगा वो फेनाइलप्रीन इसमें देखने को मिलेगा, साथ ही क्लोरफेनामाइन मेलेट इसमें देखने को मिलेगा, साथ ही डेक्स्ट्रोपॉम इसमें आपको डेक्स्ट्रोमेथापॉम हाइड्रोक्लाइड इसमें देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये जो मेडिसिन होती है कि एंटी हिस्टामिन मेडिसिन होती है, एंटी हिस्टामिन मेडिसिन होती है, साथ ही ये एक एलोपैथिक मेडिसिन होती है। क्या होती है? एक प्रकार की एलोपैथिक मेडिसिन होती है, इसे रासायनिक प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है। सो नेक्स्ट यूजेज ऑफ टॉस्क्यू डीएक्स, इस सिरप का इस्तेमाल किन किन कंडीशन में कर सकते हैं इसके बारे में जानते हैं। इस ड्रग का प्रयोग खांसी के कंडीशन में, अगर खांसी, सूखी खांसी या फिर बलगम से रिलेटेड खांसी हो रही है तो इसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही गले में जलन जैसी समस्या आपको देखने को मिल रही है तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही छींक और सर्दी का कंडीशन आपको देखने को मिल रहा है, स्नैजिंग हो रही है, अधिक से अधिक नाक से पानी बहने जैसी समस्या हो रही है तो भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही बलगम की समस्या में इसका इस्तेमाल किया जाता है और बंद नाक जैसी समस्या में इसका इस्तेमाल किया, नाक बंद हो गया तो उसे भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाएगा। साथ ही बहती नाक जैसी समस्या का अगर हो रही है तो भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बाकी इसको अगर और यूजेज होते तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। सो इस टॉस्क्यू डीएक्स से कुछ आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे, जैसे कि सम साइड इफेक्ट ऑफ टॉस्क्यू डीएक्स, इसके जो कुछ दुष्प्रभाव जैसे कि ड्राई माउथ, मुंह का सूख जाना, और थ्रोट और नोज यानी नाक मुंह इस सब का जो है तो ये आपको सूख जाने जैसे कंडीशन देखने को मिलेगी। साथ ही डाइजीनेस, ठीक है, और बर्ड विजन यानी आपको आँख के सामने धुंधलापन देखने को मिलेगा। साथ ही हेडेक, सिर में हल्का फुल्का दर्द का होना, और कॉन्स्टिपेशन, दस्त की समस्याएं हो जाना, साथ ही भूख कम लगने जैसे समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इसी प्रकार के मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि आगे वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।